जानते हैं 2 रुपीज पर्सन लुक के अनपढ़ गंवार एल्विश यादव को। कल शाम को मैंने उसको एक टीवी चैनल पर देखा और वहां वो कह रहा था कि अब तो मैं फिल्मों में काम करूंगा, वेब सीरीज में काम करूंगा। अरे भाई साहब, अरे माफ कर दे भाई साहब, कौन से सपने देख रहा है बेटा? बेटा जमीन पे रहे, आसमान में मत उड़। तेरे जैसे लुक्खे को तो यहाँ बॉलीवुड में, आप यकीन करो, स्पोर्ट बॉय का जॉब भी नहीं मिलता। भाई हीरो की तो बात ही छोड़ दे, तू हरियाणा में ही रहे, वही हीरो बन और हरियाणवी फिल्में कर, औरतों को गालियां दे, घटिया घटिया हरकतें कर। तेरा यही स्टैंडर्ड है, यही तेरा काम है।